हमारे रोमी भैया पंखा बना रहे हैं आज। पंखे की फिटिंग कर रहे हैं। हम्म। जेल नट तो नहीं लगेगा इसमें। अरे वाला नट निकालो, वाला नट वहाँ नहीं लगेगा, निकालो। गलत नट लगा दिया आपने जी। आप जो वाला नट लगेगा। ये कहाँ से निकाले थे? तो दोनों बराबर ही है क्या? हम वही चल रहे, वही लगाओ मालूम, वही लगेगा। इसमें चूड़ी खत्म हो रही है ना, तो इसमें देखने दो। कसेगा नहीं, ये तो फिर डबल नट डालने के इधर नट डालना पड़ेगा। नहीं देख, जो वाला देखो, जो वाला छोटा लग रहा है, चूड़ी खत्म हो जाती है। एक बार चपका के फिर से रखना उसको। अब ये वाला लगा। ये सही बैठेगा। तार रखो एक्स्ट्रा, फंसा दो उसके उसमें। तार रखो तो फंसा दो। हिलना नहीं चाहिए ना, चल जाएगा। तार फंसा दो ना उसको होल में, तो नट भी नहीं निकलेगा। हाँ, क्लिप बना, क्लिप नहीं है, तार लाना पड़ेगा जी आई तार। अल्पिन हो तो अल्पिन दे दो, अल्पिन डाल पेन होगी ना चच्चू का। कहाँ रखी है पेन? कहीं देखी थी मैंने। अरे वो अच्छा वो पेन सही वो रहेगी, मटके के पास देखो, मटके वो के पास वहाँ पे है पेन, नीचे पड़ी थी। हाँ तो जयतार से अच्छा पेन रहेगी, ताकि वो स्टील रहती है ना। वो मटके के पास नीचे देखो, है थोड़ा सा तो आगे तो बढ़ो।
दे दो ना। बड़े थे। बोले था हम लोग। तो वो है तो जगह वहाँ पे लगाने के लिए। अच्छा सर। और वो कम हो रहे तो हमारे को कम हो रहे तो हमारी चीज़ें हमें ये पिन से पिन लगाया तो इससे क्या हुआ? नट बाहर नहीं निकलेगा, देख खुल भी जाएगा तो। अच्छा। कनेक्शन निकालने के लिए तार ज़्यादा बड़ा नहीं होगा। और देखो थोड़ा तो आपको बड़ा चाहिए ना। मैं थैली उठा के लाऊं ना यार जरा। कहाँ रखी गया आपने तार वाली? तो हम लोग इसको दो करके